हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सोनिया गोयल और जयपुर द पिंक सिटी चैनल पर आपका स्वागत करती हूं। तेज से तेज खांसी, गले में अटका हुआ कफ और छाती में जमा हुआ बलगम 2 मिनट में बाहर निकाल देने वाला पावरफुल घरेलू नुस्खा बनाने के लिए आप 2 चम्मच शहद ले लीजिए। फिर इस शहद में आप आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालिए और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। खांसी, कफ और बलगम के लिए ये आपकी एक बार की खुराक बनकर तैयार है। इसे आप सुबह नाश्ते के आधे घंटे बाद खा लीजिए। फिर ऐसी ही एक खुराक रात को सोते टाइम खा लीजिए। 3-4 दिन तक डेली ये नुस्खा यूज करने से जिद्दी खांसी, कफ और छाती में जमा हुआ बलगम जड़ से खत्म हो जाता है।